अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, माय इज़ी रेसिपी में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज की मेरी रेसिपी है फ्राई भिंडी, जो कि बहुत ही मज़े की तैयार होती है। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक गुजारिश है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। इसके लिए मुझे चाहिए आधा किलो भिंडी, जिसे दो का सुखाकर मैंने इस तरह काट लिया है। प्याज चाहिए मुझे 3 अदद मीडियम साइज़, उसको ब्रीक ब्रीक ऐसे काट लेना है। दो अदद टमाटर मैंने लिए हैं, उनका छिलका उतार कर ऐसे ब्रीक ब्रीक काट लें। पाँच से 6 अदद हरी मिर्च मैंने ली है। थोड़ा सा सब्ज़ धनिया, वन टेबल स्पून सुरख मिर्च, वन टीस्पून नमक, क्वार्टर टीस्पून हल्दी, और आधा लेमन जूस। आधा लेमन लेकर उसका जूस निकाल लेना, तकरीबन 1 टीस्पून। अब एक बर्तन मैंने कढ़ाई ली है, उसमें ऑयल गरम करने के लिए रखती हूँ। अब इसमें मैंने भिंडी डाल दी है। अब भिंडियों को अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। इनको तब तक फ्राई करना है जब तक इनका कलर लाइट गोल्डन हो जाए। अब देखिए भिंडी बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो रही है। अब मैं भिंडियों को बाहर निकाल लूँगी किसी दूसरे बर्तन में। भिंडी बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो चुकी है, मुझे इसका इतना ही कलर चाहिए। वही ऑयल जो है उसमें अगर मुझे ज़रूरत है थोड़ा सा मैंने और डाला है। जिस ऑयल में मैंने भिंडियाँ फ्राई की थी वही ऑयल मैंने यूज़ किया है। उसमें मैंने प्याज डाल दिए हैं। अच्छे तरीके से इसको हिला के, ये देखिए अब प्याज का कलर गोल्डन हो गया है थोड़ा। अब इसमें डालने हैं टमाटर डालकर इसको अच्छे तरीके से हिलाएं।
अब इसमें हरी मिर्च शामिल करें, हल्दी, नमक, सुरख मिर्च। अब मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स करें। मसाले को ढाँप दें 1 मिनट के लिए, तब तक टमाटर भी अच्छे तरीके से गल जाएगा। ये देखिए मसाला अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब इसमें फ्राई भिंडी जो की थी वो डालें। इसको मसाले में अच्छे तरीके से मिक्स करें। अब इसको 3-4 मिनट के लिए दम पे रख दें। ये देखें कितना अच्छा भिंडी का सालन तैयार हुआ है। अब इसमें लेमन जूस जो था वो डाल दें। सब्ज़ धनिया गार्निश के लिए ऊपर डाल दें। लीजिए नाज़रीन, हमारा बहुत ही अच्छा फ्राई भिंडी तैयार हुई है। आखिर में मेरी आपसे फिर गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। बहुत ही मज़ेदार फ्राई भिंडी का सालन तैयार हुआ है।